सर्दी, खांसी, जुकाम की असरदार घरेलू दवाएं सरल भाषा में दी जा रही हैं। सर्दी, खांसी, जुकाम के घरेलू उपाय। 1 अदरक शहद। 1 चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच शहद। दिन में 2 बार लें। खांसी और गले की खराश में राहत। 2 तुलसी का काढ़ा। 5 6 तुलसी पत्ते 1 कप पानी में उबालें। चाहे तो थोड़ा शहद डालें। जुकाम व बुखार में फायदा। 3 हल्दी वाला दूध। 1 गिलास गर्म दूध, दूर चम्मच। रात को सोने से पहले पिएं। सर्दी जल्दी ठीक होती है। चारू भाप लें, स्टीम। गर्म पानी में अजवाइन या विक्स डालें। दिन में 1-2 बार। नाक खुलती है, जुकाम कम होता है। 5 नमक वाले गुनगुने पानी से गरारें। दिन में 2 बार। गले की सूजन और दर्द कम। 6 काली मिर्च शहद। 1 चुटकी काली मिर्च पाउडर 1 चम्मच शहद में मिलाकर। सूखी खांसी में लाभ। ध्यान रखें, ठंडी चीजें, आइसक्रीम, ठंडा पानी न लें। ज्यादा पानी पिएं। आराम करें।